अधिकारी तो तो जा रहे हैं जिसे भी सामू नजर आई दूर करा। तो बिल्कुल लिख के दवा किसी भी ठेकेदारेम ना की जाए जदों तक ये पुल की सारे पासे प्रोपर वे सा मतलब सेफ्टी वाइज औरड वाइज या हर पास्य टेक्नीकली वाइज ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਜਦ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਜ ਖਲੀਰੇਸਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਵੀ ਠੇਕੇਦਾਰ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਦੇ ਜਾਊਗਾ ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਚ ਲੋਡ ਪਈ ਜਿੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਅਨਸੇਫ ਲੱਗਿਆ ਉੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ ਜੇ ਲੋਡ ਨਾ ਪਈ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ ਐਮਐਲਏ ਸਾਹਿਬ तकरीबन ਹਰੇਕ ਸਲੈਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੈਪ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਹਲੇ ਵੀ ਹਾਂ ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹ ਦੇਖਿਆ ਟੈਕਨੀਕਲੀ ਦੇਖਣਾ ਪੈਣਾ ਵੀ ਇਹ ਪੀਟੀ ਸਾਬੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਗੈਪ ਹੋਣਾ ਹੁੰਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਚਲਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਸਮਝੋ ਬਸ ਆਹ ਨੂੰ ਮਨ ਬਾਹ ਨਿਕਲਾ ਯਾਰ ਹਾਂ ਹਾਂ ਉਹ ਕਮੋਟਾ ਦਾ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜੀ ਦੇਖੋ ਦੇਖੋ ਉਹ ਨਾ ਬਤਾਉਂਦਾ ओके ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਈ ਇਹ ਮੰਡੀਟਰੀ ਹੈ ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਟੈਕਨੀਕਲੀ ਫਿਰ ਵੀ ਦੇਖ ਕੇ ਜੋ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਬੇਫਿਕਰ ਹੋਏ ਲੋਗਾ ਦਾ ਪੈਸਾ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਖੂਨ ਪਸੀਨੇ ਦੀ ਕਮਾਈ ਨਾਲ ਫੁੱਲ ਬਣਿਆ ते बिल्कुल असंज नहीं जानते हैं एक फिर रुपये का हिसाब भी लिया जाऊंगा जे कुछ गड़बड़ होगी तो अभी हाँ अभी देखते जिसे जिसे पानी खड़ता है जो वजह हुई उसके लिए एक टीम बनाई गई है वो टीम इसको विजिट करेगी और अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगी जरूरत पड़ेगी तो किसी टेक्नीकल यूनिवर्सिटी की मदद ली जाएगी इसमें बेसिकली जो मेजर इशू ये रहा कि या तो किसी व्हीकल ने इसको हिट किया या वाइब्रेशन की वजह से गिरी है इसमें जो भी कमियां रही उसके खिलाफ जो भी जिस कॉन्ड्रक्टर ने काम किया उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी जो कमियां पाई गई तो थोड़े चेहर समय के हादसा वापरियां हजे पुण चले कुछ गए देखिए पुल तो मोस्टली तो सारा सही चल रहा है लेकिन एक पर्टिकुलर इशू तो जगह पे दिक्कत आई है यदि बाकी जगह पर भी ऐसा कुछ ऑब्जर्व किया गया तो टीम विजिट करेगी आइडेंटिफाई करेगी और जहाँ जहाँ पे जो जो चीज करने की जरूरत तो होगी वो जरूर करवाएंगे जल्दी से जल्दी करवाएंगे ताकि लोगों की सेफ्टी जल्दबाजी के लिए थोड़ी कमी रह देखिए देखिए जल्दबाजी का कोई इशू नहीं आपने देखा होगा ना तो कुछ नहीं इनोवेशन किया है इसका ये तो हमने लोगों की सहूलियत को लेको जितना जल्दी कंप्लीट करना था उतना जल्दी करके लोगों की सहूलियत के लिए खोला इसमें कोई प्रेशर किसी काम का किसी चीज का नहीं है हाँ जो पूरा पूरा पुल चा पानी भी खड़ा हो गया वो बेसिकली एक जगह जहाँ पे जो पानी की निकासी है वहाँ पे कुछ कपड़ा वपड़ा जाम हो गया था उसी वजह से पानी नहीं निकल पाया था उसको इमीडिएटली ठीक करवा रोकना पड़ेगा नहीं ऐसी कोई जरूरत नहीं है फिलहाल कोई जरूरत नहीं है सारे लोड टेस्ट होके ही पुल को खोला गया है और अभी देख लीजिए आप सारे व्हीकल चल ही रहे हैं वैसे ऐसी कोई समस्या नहीं है चलने में वैसे पर्टिकुलर एक लोकेशन पे दिक्कत आई है इसको एक बार दोबारा पूरी टीम उसको जांच करेगी और कोई भी इसमें यदि कमी पाएगी तो उसके कॉन्ट्रैक्टर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की सर क्यों पांच सौ किलो का जरा प्लैप चुका गिरा गिरे जेकर गिर कोई गड्डी का कुछ भी मीटिंग होता तो वक्त होगा देखिए भगवान का शिक्र है कि, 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 कि किसी को कि किसी की जान का माल का नुकसान नहीं हुआ पाँच सौ किलो का तो नहीं होगा दो सौ तीन सौ किलो का होगा तो कितने हो तो भी किलो किलो का हो देखिए किसी के ऊपर गिरता तो नहीं बाकी सारे क्रैश बेरियर चेक करवाए थैंक यू सब्सक्राइब टू वन इंडिया चैनल